सभी भाइयों को राम राम। मेरा नाम देव और मैं मिनी ब्लॉग बनाता हूँ। तो आज मैं होगा नहा धो के तैयार और मैं जा रहा हूँ सीधे डैम पे। ये देखो, ये जो हमारे घर का जो रोड है वो एक एडवेंचर ही है। बस यहाँ से निकल पड़ता हूँ बाजार की तरफ। और भाई साहब आप बिलीव नहीं करोगे, थोड़ा सा आगे बढ़ता हूँ ना, ये रिक्शा तुरंत बारिश हो जाती है। फिर बिल्कुल बारिश नहीं होती है। ये देखो कुदरत का खेत। तो बस डैम पे पहुँचने के बाद हम इसका ये टोचन वगैरह बना लेते हैं, ठेले, और इसको टुक को जोड़ लेते हैं आपस में। फिर वहाँ से निकल पड़ते हैं। फिर इतने में थोड़ी देर में पहुँच जाता हूँ घर में घूमते घामते। फिर मुझे जाना होता है बाज़ार जाने के बाद आज के लिए इतना ही। अगर आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें।